बारिश की हल्की बूंदें खिड़की के शीशों पर गिर रही थीं। कमरे में हल्की सी ठंडक थी और उस ठंडक के बीच आरव अपनी कॉफी का मग हाथ में लिए खिड़की के पास बैठा था। बाहर का मौसम उसके दिल के मौसम से बिल्कुल मिलता जुलता था, भीगा हुआ, अधूरा और बेचैन। उसकी आंखें लगातार उसी रास्ते को देख रही थीं, जहां से शायद कभी सिया गुजर जाए। आरव के मन में वही सवाल बार बार उठता था, क्या वो भी मुझे याद करती होगी? क्या उसके दिल में भी मेरे लिए वही आग जलती होगी जो मेरे दिल में उसके लिए जलती है? तभी पीछे से एक धीमी सी आवाज आई, कितनी देर तक यूं ही खिड़की के बाहर देखोगे आरव? आरव चौंककर पीछे मुड़ा। दरवाजे पर खड़ी थी सिया। उसके बाल बारिश से जरा भीगे हुए थे, आंखों में वही पुरानी चमक और चेहरे पर वही मासूम मुस्कान। आरव जैसे पल भर के लिए सब भूल गया। वो बस उसे देखता ही रह गया। सिया ने हल्की मुस्कान के साथ कहा, इतनी देर से देख रहे हो, कुछ कहना भी है या बस ऐसे ही खामोश रहोगे? आरव की आंखें भर आईं। उसने कॉफी का मग टेबल पर रखा और धीरे धीरे उसकी ओर बढ़ा। सिया, मैं हर दिन हर पल तुम्हें सोचता हूँ। तुम्हारे बिना हर चीज अधूरी लगती है। जैसे ये बारिश जिसमें भीगने का मन तो करता है, लेकिन अगर तुम साथ न हो तो सब फीका लगता है। सिया कुछ पल चुप रही। उसने अपनी नजरें झुका ली, जैसे दिल की गहराइयों में छुपे जज्बात को शब्द देना मुश्किल हो। फिर धीरे से बोली, आरव, तुम नहीं जानते मैंने तुम्हें भुलाने की कितनी कोशिश की, लेकिन जब भी बारिश होती है, जब भी हवा चलती है, जब भी किसी गीत की धुन सुनाई देती है, हर जगह तुम ही नजर आते हो। आरव उसके और करीब आ गया। अब उनके बीच की दूरी महज कुछ इंच रह गई थी। उसकी आवाज धीमी लेकिन सच्चाई से भरी हुई थी, तो फिर क्यों इतना दूर चली गई थी मुझसे? सिया की आंखें नम हो गईं। उसने कांपती आवाज में कहा, शायद डर था, इस एहसास से, इस रिश्ते से। पर अब समझ आया है कि बिना तुम्हारे डर से भी ज्यादा खतरनाक है तुम्हारी कमी। ये सुनते ही आरव ने उसके हाथ अपने हाथों में ले लिए। तो अब और दूर मत जाना। मैं वादा करता हूँ सिया, चाहे जो भी हो, तुम्हें कभी अकेला महसूस नहीं होने दूंगा। सिया की आंखों से आंसू निकल पड़े, लेकिन उन आंसुओं में राहत भी थी। उसने हल्की मुस्कान के साथ कहा, शायद यही सच्चा प्यार है, जहाँ हर डर, हर दर्द मिट जाता है। आरव ने उसकी आंखों से आंसू पोंछे और उसके माथे पर एक लंबा, गहरा चुंबन दिया। दोनों की धड़कनें एक दूसरे में घुल गईं। बाहर बारिश और तेज हो गई थी, लेकिन कमरे के अंदर अब सिर्फ एक ही एहसास था, प्यार का, जो अधूरा होकर भी सबसे खूबसूरत था। बाहर बारिश अब तेज हो चुकी थी। खिड़की के शीशों पर पानी की धारियां फिसल रही थीं, जैसे हर बूंद उनकी अधूरी मोहब्बत का गवाह बनकर गिर रही हो। कमरे के अंदर आरव और सिया एक दूसरे के इतने करीब खड़े थे कि उनकी सांसें एक दूसरे में घुल चुकी थीं। आरव ने धीरे से उसका चेहरा अपने हाथों में लिया। उसकी आवाज बेहद धीमी थी, लेकिन उसमें वो कंपन था जो सिर्फ सच्चे प्यार में होता है। सिया, अगर तुम फिर से मुझसे दूर गई तो शायद मैं कभी खुद को समेट नहीं पाऊंगा। सिया ने कांपते होठों से कहा, और अगर तुम्हारे बिना रहना पड़ा तो शायद मैं भी जिंदा रहकर सिर्फ सांसें लूंगी, जी नहीं पाऊंगी। उनके शब्द जैसे दिल से निकलकर दिल तक पहुंच रहे थे। आरव ने उसका हाथ पकड़ा और खिड़की के पास खींच लाया। देखो ये बारिश, यही तो हमारी कहानी है, कभी तेज, कभी हल्की, कभी रुक रुक कर, लेकिन हमेशा साथ। जैसे ये बूंदें, वैसे ही तुम मेरी जिंदगी हो। सिया मुस्कुराई, लेकिन उसकी आंखें अब भी भीगी हुई थीं। और अगर बारिश थम गई तो? आरव ने उसकी आंखों में गहराई से देखा और बेहद प्यार से बोला, तो भीगने की वजह नहीं बदलेगी, मेरी वजह हमेशा तुम रहोगी। सिया उस जवाब पर पल भर के लिए चुप हो गई। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था,
उसने हिम्मत जुटाई और आरव के सीने पर अपना सिर रख दिया। आरव, पता है जब मैं तुमसे दूर थी तब भी तुम्हारी धड़कनों की आवाज मुझे सुनाई देती थी। कई बार रात को उठकर खिड़की से आसमान देखती थी और लगता था तुम वहीं कहीं मुझे देख रहे हो। आरव ने उसके बालों को धीरे से सहलाते हुए कहा, क्योंकि मैं सच में तुम्हें देख रहा था। हर सपने में, हर ख्वाब में कमरे में सन्नाटा छा गया था। सिर्फ बारिश की टपकती आवाज और उनकी सांसों की धड़कन थी। आरव ने धीरे धीरे उसका चेहरा ऊपर उठाया। उसकी आंखों में प्यार की प्यास और बेचैनी साफ झलक रही थी। सिया, आज मुझे ये कहना ही होगा। सिया की धड़कनें और तेज हो गईं। क्या? आरव ने गहरी सांस ली और कहा, मैं तुमसे सिर्फ प्यार नहीं करता, मैं तुम्हें जीता हूँ। तुम मेरी हर सुबह हो, हर रात हो, हर धड़कन हो। तुम्हारे बिना मेरा वजूद अधूरा है। सिया के होंठ कांप उठे। उसने धीरे से फुसफुसाकर कहा, तो फिर मुझे कभी मत छोड़ना, क्योंकि मैं भी तुम्हारे बिना अधूरी हूँ। ये कहते हुए उसने अपनी आंखें बंद कर ली और अगले ही पल आरव ने उसे अपनी बाहों में कस लिया। वो आलिंगन ऐसा था जिसमें बिछड़ने का कोई डर नहीं था, जिसमें बस अपनापन और प्यार था। दोनों कुछ देर तक वैसे ही खामोशी में डूबे रहे। बाहर बारिश थम चुकी थी, लेकिन उनके दिलों में अब जो तूफान था वो थमने वाला नहीं था। आरव ने उसकी आंखों में देखते हुए मुस्कुराकर कहा, चलो आज इस अधूरी मोहब्बत को पूरा करते हैं। अब कभी जुदाई का नाम भी नहीं आएगा। सिया ने शर्माते हुए सिर झुका लिया, लेकिन उसके चेहरे पर वही चमक थी जो आरव को हर पल दीवाना बना देती थी। सुबह की हल्की धूप खिड़की से अंदर आ रही थी। हवा में मिट्टी की खुशबू घुली हुई थी, क्योंकि रात की बारिश अभी भी जमीन पर अपनी नमी छोड़ गई थी। आरव नींद से उठा तो देखा सिया उसकी बाहों में थी। उसका चेहरा आरव की छाती पर टिका हुआ था और उसके बाल हल्के हल्के उसके चेहरे को छू रहे थे। आरव कुछ देर तक उसे बस देखता ही रह गया। क्या सच में ये सपना नहीं है? क्या सच में ये मेरी जिंदगी में लौट आई है? उसने धीरे से उसके माथे पर एक प्यारा सा चुंबन दिया। सिया नींद में ही हल्की मुस्कान दे गई। थोड़ी देर बाद सिया की आंखें खुली। उसने उनीदी आवाज में कहा, इतनी देर से मुझे देख रहे हो? सोने भी नहीं दोगे क्या? आरव हंस पड़ा। तुम्हें सोते हुए देखना ही तो सबसे हसीन नजारा है। वैसे भी पूरी दुनिया सोती रहे, मुझे फर्क नहीं पड़ता, बस तुम मेरी बाहों में रहो। सिया ने शर्माकर उसका सीना हल्के से मुक्का मारा। कितनी फिल्मी बातें करते हो? आरव ने मुस्कुराकर उसका हाथ थाम लिया। प्यार भी तो फिल्मी होता है सिया। थोड़ी सी नादानी, थोड़ी दीवानगी और बहुत सारा पागलपन। दोनों हंसते हंसते उठे। आरव ने कहा, चलो आज का दिन सिर्फ तुम्हारे नाम करता हूँ। तुम्हें जहाँ जाना है, जो करना है, मैं साथ हूँ। सिया की आंखों में चमक आ गई। तो चलो बारिश के बाद वाली हवा का मजा लेते हैं। दोनों पास के झील किनारे निकल पड़े। वहाँ हल्की धूप थी, चारों ओर हरी घास और हवा में ताजगी। झील के पानी में सूरज की किरणें चमक रही थीं। सिया झील के किनारे जाकर खड़ी हो गई। उसकी चुनरी हवा में उड़ रही थी। आरव ने पीछे से आकर उसे थाम लिया। अगर हवा तुम्हें मुझसे छीन ले गई तो? सिया ने पीछे मुड़कर मुस्कुराते हुए कहा, तो मैं खुद ही तुम्हारे पास लौट आऊंगी। आरव ने उसकी आंखों में गहराई से देखा। कभी कभी लगता है तुम मेरी आदत नहीं, मेरी जरूरत हो। सिया ने धीरे से फुसफुसाया, और तुम मेरी सबसे प्यारी मजबूरी हो। दोनों जोर से हंस पड़े और पास की झील में कंकड़ फेंकने लगे। सिया ने शरारत से आरव पर पानी छींट दिया। अगर मुझसे जीत सकते हो तो कोशिश करो। आरव ने भी पानी उछालकर जवाब दिया और दोनों बच्चों की तरह खेलते रहे। उनकी हंसी की गूंज झील की लहरों से टकराकर पूरे माहौल में फैल रही थी। थककर दोनों घास पर बैठ गए।
हवा उनके चेहरों को छू रही थी। आरव ने सिया का हाथ पकड़ा और कहा, सिया, तुम्हारे बिना मैं अधूरा था, लेकिन आज लगता है कि मेरा पूरा जहान मेरे सामने बैठा है। सिया की आंखें नम हो गईं। आरव, तुमने कभी पूछा क्यों नहीं कि मैं क्यों दूर चली गई थी? आरव ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, क्योंकि मुझे भरोसा था तुम लौट आओगी। सच्चा प्यार चाहे कितनी भी दूर चला जाए, लौट कर आता है। सिया ने कांपती आवाज में कहा, मुझे डर था कि कहीं मैं तुम्हें खो न दूं, इसलिए दूरी बनाई, लेकिन इस दूरी ने ही मुझे समझाया कि तुम्हारे बिना मेरी दुनिया वीरान है। आरव ने उसका चेहरा अपने हाथों में लिया और बेहद प्यार से बोला, अब ये डर हमेशा के लिए मिटा दो, मैं तुम्हें कभी खोने नहीं दूंगा। सिया ने उसकी बाहों में छुपकर कहा, तो फिर वादा करो, हर सुबह मेरी मुस्कान से होगी और हर रात तुम्हारी बाहों से। आरव ने उसे कसकर गले लगाते हुए कहा, वादा है मेरी अधूरी, अब कभी अधूरी नहीं रहेगी। उस शाम दोनों झील किनारे बैठे डूबते सूरज को देखते रहे। सूरज की लालिमा उनके चेहरों पर पड़ रही थी। दोनों चुप थे, लेकिन उस चुप्पी में भी हजारों बातें छुपी थीं। अब उनके बीच कोई दूरी नहीं थी, बस प्यार था, बेहिसाब, बेइंतहा और अधूरा होकर भी सबसे पूरा।